हेलो गाइस। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Vivo T3X 5G में अपने फ़ोन की रिंगटोन कैसे चेंज करोगे। तो आपको सिंपली अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेनी है एंड आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। तो नीचे आते हुए यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आप वाइब्रेशन पर जैसे आओगे तो नीचे आओगे, यहाँ पर देखो लिखा हुआ मिल जाएगा आपको फ़ोन रिंगटोन। तो यहाँ पर मेरी जो है कंपनी की तरफ से मेरा नया फ़ोन है तो इसमें ये लगी हुई आई थी। अब यार मुझे ये लगानी है तो मैं इस पर सेलेक्ट कर लूँगा। ऐसा आप अपने फ़ोन की रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। तो गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसे लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।